हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हिडन टेक। दोस्तों, हम लोग आज सीखने वाले हैं कंप्यूटर टाइपिंग कि कंप्यूटर टाइपिंग कैसे क्या आता है। बहुत ही सिंपल वे में जिस तरह के से मैंने सीखा है उसी तरह से आपको मैं बताऊंगा। एक वीडियो बनाया था मैंने शॉर्ट के थ्रू, जिसमें एक बंदे ने कमेंट किया था कि भाई आप आपने टाइपिंग कहाँ से सीखा है, इसके बारे में वीडियो बनाओगे क्या। तो मैंने उसको रिप्लाई किया था कि बनाऊंगा, और इसलिए मैंने एक न्यू चैनल स्टार्ट किया है हिडन टेक। इसमें मैं आपको कंप्यूटर टाइपिंग से रिलेटेड मतलब 10 डेज़ का कोर्स है, जिसमें मैं आपको पूरी तरह से कंप्यूटर टाइपिंग सिखा दूंगा। हर ये गारंटी है कि आप अगर 10 दिन प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपका टाइपिंग स्पीड 35 प्लस होगा। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। कीबोर्ड का बेसिक नॉलेज जानने के लिए आपको एक अलग वीडियो देखना पड़ेगा, जिसके लिए मैं डिटेल बना दूंगा। इसमें आप थोड़ा जान ये लीजिए कि इसको बोलते हैं नंबर कीस। ये हुआ नंबर चैम्बर, यहाँ ये चैम्बर बना हुआ है इसमें बोलते हैं। ये नंबर पैड हो गया, नंबर कीस होता है इसमें। और यहाँ पे आपको 3 कॉलम जो दिख रहा है इसको बोलते हैं होम रो, ये अपर रो, ये बॉटम रो। होम रो इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि कीबोर्ड टाइपिंग के टाइम में हमारी उंगलियों की जो प्लेसिंग होती है यहीं पे होती है। और एक खास बात दोस्तों, कीबोर्ड टाइपिंग में हम लोग हमारे पास 5-5, 10 उंगलियां हैं, लेकिन कीबोर्ड टाइपिंग करते समय हम अपनी 9 उंगलियां ही काम में लाएंगे। लेफ्ट हैंड का ये थंब जो होता है इसको उपयोग में नहीं लाते हैं, हम लोग 9 उंगलियों से ही टाइपिंग करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वाली उंगली को ए के ऊपर, इसको एस, इसको डी, इसके एफ के ऊपर रखना है। इधर से सेमी कोलन एल के और जे, बीच में जी और एच को छोड़ देना है। जी और एच को छोड़ को गैप रखना है। उधर ए एस डी और एफ में रखना है, और सेमी कोलन एल के जे, बीच में जी और गैप रहेगा। और इस वाली उंगली को यहाँ पे रखना है। और इस वाली का ना तो हिंदी में ना ही इंग्लिश में किसी भी टाइपिंग में उपयोग नहीं होता है, बस हम लोग 9 उंगलियों से ही टाइपिंग करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। देखिए, इस वाली उंगली से ए को प्रेस करना है, इस वाली से एस को, इस वाली से डी को, इस वाली से एफ को, फिर स्पेस बार, फिर सेमी कोलन, फिर एल, फिर के, फिर जे। दोस्तों, मैं बता दूं कि आप अगर किसी भी की को प्रेस कर रहे हैं तो वहाँ पे उंगलियों को रखना नहीं है। किसी की उंगलियाँ प्रेस करना है की को, उसके बाद उसको वापस होम रो पे इसके स्थान पर लाना, जहाँ इसका जहाँ प्लेसिंग हो रहा है, यहाँ पे शुरू में आपको इसलिए होम रो के प्रैक्टिस करा रहे हैं आज पहले फर्स्ट वीडियो में। डे 1 है आज को। तो यहाँ पे देखिए, पहले ए एस डी एफ, इसके बाद स्पेस बार, इसके बाद सेमी कोलन ए एल के जे, ए एस डी एफ, स्पेस बार, सेमी कोलन एल के जे, ए एस डी एफ, स्पेस बार, सेमी कोलन एल के जे, ए एस डी एफ, स्पेस बार, सेमी कोलन एल के जे। दोस्तों, इसी तरह से आपको टाइपिंग करना है हम बिल्कुल सिंपल वे में। और डे 10 तक का मेरा एक पूरा प्ले लिस्ट रहेगा, जिसमें आपको कंप्लीट वीडियो देखना है। 10 डेज़ का 4 मिनट करके, 6 मिनट करके हो सकता है वीडियो, आपको कंप्लीट देखना। आप कंफर्म इंग्लिश टाइपिंग सीख चुके होंगे, वो भी बहुत फ्लुएंटली। तो दोस्तों, आज डे 1 में बस इतना ही बताऊंगा आपको कि आपको पहले उंगलियों को प्लेसिंग देखो कैसे करना है। ए को यहाँ पे एस डी एफ, सेमी कोलन एल के जे, आपको इस तरह से उंगलियों को रखना है। तो पहले ए को प्रेस करेंगे, फिर एस, फिर डी, फिर एफ, फिर सेमी कोलन, फिर यहाँ पे सेमी कोलन, यहाँ पे एल, फिर के, फिर जे, ए एस डी एफ, स्पेस बार, सेमी कोलन एल के जे। दोस्तों, डे 1 में यही। और दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको डे 1 में मैं बता दूँ कि देखिए दोस्तों, आपको एक और बात ध्यान में रखना है कि आप किस वाली उंगली से किस की को प्रेस कर रहे हैं और वहाँ पे क्या लिखा जा रहा है। जैसे कि मैं इस उंगली से की को प्रेस कर रहा तो एफ टाइप हो रहा है, इससे एस, इससे डी, इससे एफ। इस तरह आपको मन में बोलते जाना है, तो आपकी मतलब याद होते जाएगा और आसानी से बिना देखे अच्छी टाइपिंग करेंगे, वो भी 10 दिन के अंदर। तो दोस्तों, इसी तरह आपको करना है ए एस डी एफ, स्पेस बार, सेमी कोलन एल के जे। ये मेरा पहला वीडियो है, इसलिए मैं अच्छे से बोल भी नहीं पा रहा हूँ कि कैसे आपको समझाऊँ, बट आप रेगुलर वीडियो देखिए 10 डेज़ तक, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। दोस्तों, ठीक है, तो थैंक यू दोस्तों। और एक रिक्वेस्ट है कि आप डे 10 तक के सारे वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर डे 10 तक के वीडियो को नहीं देखेंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे।
की वजह से F1 से होता है हेल्प, F9 F11 से ये कंट्रोल प्लस F9 से हम लोग का रन होता है, मतलब कंप्यूटर प्रोग्राम में। तो सबको सिखा दूँगा आपको कंप्लीट। और इससे पहले कि ये कैसे GH को कैसे जोड़ते हुए अगले टाइपिंग करना है, कैसे होम रो की प्रैक्टिस करना है, अपन बॉटम रो की प्रैक्टिस करना है। इसके लिए ऐसा वर्ड ढूंढ के लाऊंगा कि आप होम रो का, जब आपका होम रो कंप्लीट हो जाएगा तो होम रो से बनने वाले वर्ड बताऊंगा, जिससे आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप 10 डेज़ का जो कोर्स है हम लोग का फ्री, बिल्कुल फ्री, वो आप ज़रूर देखें। थैंक यू सो मच।